दोस्तों यहाँ हम आज एक नई जानकारी लेकर आ चुके हैं। तो यहाँ हमने एक्टिवा 6G है, तो इसके क्लच के सारे बोल्ट खोल लिए हैं। जब हम इस गाड़ी को आगे पीछे करते हैं तो इसमें आवाज़ आती है, तो उसके लिए हमें क्लच कवर को बाहर निकालना है। क्लच कवर को बाहर निकालने के बाद में जो उसकी पुली है, तो इस पहिए को हम चलाते हैं तो उसमें काफ़ी खरखर की आवाज़ आती है। तो हम इस पुली को खोलते हैं और पुली के अंदर जो इसका बेयरिंग है, उसके अंदर काफ़ी डस्ट भर चुकी है, यानी कि इसके अंदर जंग जैसी आ चुकी है। तो इसी को हम पेट्रोल से साफ़ करेंगे। साफ़ करने के बाद में इसको अच्छे से ग्रीस लगाएंगे। ये देखिए इसके अंदर काफ़ी जंग है, तो इसी को हम पेट्रोल से साफ़ करेंगे। पेट्रोल से साफ़ करने के बाद में इसको अंदर से एकदम अच्छे तरीके से इसमें ग्रीस लगा देंगे। ग्रीस लगाने के बाद में और इसे हम अच्छे से कस देंगे। तो वीडियो को ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। अगर आपने अभी तक हमारी इंस्टाग्राम आईडी और फेसबुक आईडी को फॉलो नहीं किया आगरा बाइक मैकेनिक को, तो उसे जल्दी से फॉलो कर लें। ऐसी जानकारी हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।